बारबेक्यू टाइम। जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग इस वक्त गोश्त पिघला रहे हैं और आप देख सकते हैं ये गोश्त को, तो दही भी पड़ा हुआ है और बीफ गोश्त है। मटन ले में ये हम लोगों ने इसको अभी इसमें पिघले मीट टेंडराइज़र, तो हम लोगों ने पाउडर इसमें डाल दिया है। और ये सीख कबाब मसाला है, तो ये भी हम लोगों ने इसमें मिला लिया। तो हम लोग इसको पिघला रहे हैं, देख सकते हैं।